तो नमस्कार दोस्तों, जिनकी बकरियां नीम के पत्ते नहीं खाती उनके लिए मैं एक आइडिया बताता हूँ। जब बकरियां भूखी होती है, जब आप उनको सूखा चारा देते हैं जैसे कि तूर का कुटार, तब आप उनको ये नीम के पत्ते ऐसे डांगा डाल सकते हैं, तो बकरियां खा जाएंगी। आप इसको अगर जंगल में खाने के लिए उनको देंगे तो उनके मनपसंद के चारे मिलते हैं उनको, तो इसलिए नहीं खाती वो। इसके फायदे है, जनता बकरियों के बहुत कम हो जाते हैं, तो भूख बढ़ जाती है इससे।